ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਅੱਜ ਬਾਅਦ ਦੁਪਹਿਰ ਮਾਨਸਾ ਵਿਖੇ ਗੁਲਾਬੀ ਸੁੰਡੀ ਕਰਕੇ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਨਰਮੇ ਦੀ ਫਸਲ ਸੰਬੰਧੀ ਰਾਸ਼ੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਵੰਡੀ ਹੈ। ਇਸ ਰਾਸ਼ੀ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਲਈ ਵੱਖ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਅੰਦੋਲਨ ਵਿੱਢਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਤਹਿਤ ਮਾਨਸੇ ਦੇ ਸਕੱਤਰੇਤ ਨੂੰ ਵੀ ਘੇਰਾ ਪਾਈ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਤੇ ਮਾਨਸਾ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਡਾਕਟਰ ਵਿਜੇ ਸਿੰਗਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਨਸਾ ਦੀ ਬਾਹਰਲੀ ਅਨਾਜ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਸਮਾਗਮ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਮਾਗਮ ਦੌਰਾਨ ਮਾਨਸਾ, ਬੁਢਲਾਡਾ, ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ, ਮੋੜ ਮੰਡੀ, ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨਾਂ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਸਿਸਟਮ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। मैं अज इतने कोई शक्ति प्रदर्शन कर नहीं आया, मैं किसी की निंदा चुगली कर नहीं आया। सियाने कहते हैं खुशियां वंडन नाल दुगनिया हो जांदियां ने, दुख वंडन नाल अधे रह जांदे ने। अज उन्हां किसान वीरां लई जिन्हां नूं अपनियां पुत्तां वांगू पालियां होईयां फसलां ਘਰੇ ਲਿਆਉਣ ਦਾ ਜਾਂ ਮੰਡੀ 'ਚ ਲਿਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਰਕਮ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਵੰਡਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਵੀਰੋ, ਖੇਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਖੇਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੂਬਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉੱਤਮ ਖੇਤੀ ਮੱਧਮ ਵਪਾਰ ਨਿਖਿੱਧ ਚਾਕਰੀ। ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਵਪਾਰ ਨੂੰ ਮੱਧਮ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਨੌਕਰੀ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਰ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਨੇ, ਸਮਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਲਟਾ ਕਰਤਾ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਚਾਕਰੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵੇਚਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਵੇਚ ਕੇ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਹੀ ਸੀ ਉਹ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਲਾਹੇਵੰਦ ਧੰਦਾ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਕੋਈ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਿਆ। ਸਿਰਫ ਆਪਦੇ ਘਰ ਭਰੇ, ਕਈ ਨਹਿਰਾਂ, ਕਈ ਸੂਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਤਾਂ ਖੇਤੀ ਬਹੁਤ ਲਾਹੇਵੰਦ ਧੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕੱਸੀ ਦੇ ਮੋਗੇ ਪਿੱਛੇ, ਸੂਏ ਦੇ ਮੋਗੇ ਪਿੱਛੇ ਕਤਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਚਿੱਟੀ ਸੁੰਡੀ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਆਏ ਸੀ, ਉਹ ਨੁਕਸਾਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸਮਤ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸਾਡੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਕਲੀ ਬੀਜ ਅਤੇ ਨਕਲੀ ਸਪਰੇਹਾਂ ਦੀਆਂ ਡੀਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਨੇ। ਕਿੰਨੀਆਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਿੱਟੀ ਸੁੰਡੀ ਨੇ ਚਿੱਟੇ ਸੱਥਰ ਵਿਛਾਏ, ਚਿੱਟੀ ਸੁੰਡੀ ਕਰਕੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਚਿੱਟੀਆਂ ਚੁੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਰੰਗਲੀਆਂ ਤੋਂ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ? ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਕਲੀ ਬੀਜ ਅਤੇ ਨਕਲੀ ਸਪਰੇਹਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਮਿਹਨਤ 'ਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ, ਸੱਪਾਂ ਦੀਆਂ ਸਿਰੀਆਂ ਮਿੱਧਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਫਸਲ ਦੇ ਤਾਂ ਸੌਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਹੋ ਗਏ। ਉਹ ਤਾਂ ਲੈ ਗਏ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜਾਂਚ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਏ
चिट्टियां सुंडियां जां फिर पिंक सुंडियां दे नां ते खादे गए ने, जांच होगी, जिहड़े पैसे अपनियां जेबां चों गए ने उन्हां नूं वापस तुहाडियां जेबां तक लैके आवां। इनकलाब वीरो, मैं खुद खेती करदा, हर एक काम किया खेती का, मैनू कली कली चीज का पता है। जे किते बीज असली आ जान, स्प्रेयां असली मिल जान, गाइडलाइन मिल जे कदों केड़ी स्प्रे किन्नी मिकदार च करनी है, एहो जे फंक्शन करन दी लोड़ नहीं पैनी, एहो जे फंक्शन दोबारा नहीं होने चाहिए। हाँ, कोई कुदरत वल्लों मार पैगी, कोई बेमौसमे गड़े पै गए, कई बारी बट नूं बट छड़ जांदा, कहिंदे भादों दा मीह सौण दा मीह, उहदा अलग गल है, कुदरत ते कोई अपना जोर नहीं चलदा, पर यह कुदरत दी मार नहीं हैगी, यह सियासी मार पई हुई है। और उत्तों मुआवजे दिंदे सी, लंबा समा गरदौरियां चल दिया सी, मुआवजे मिलते सी, चेक आ गया जी किन्ने दा, जख्मां ते लून छिड़कने वाली गल 52 रुपया का, 82 रुपया का, 130 रुपया का, ऐदां दे चेक भी आए। मजाक करते सी साडे नाल, पर कोई गल नहीं, अन्नदाता है ते दाता जिहड़ा उह दाता वंडण वाला हुंदा है, ते इन्हां ने दाते नूं भिखारी बना के रख्या होया। थोड़ा जिहा समां होर दे दिओ, खेती नूं घाटे दा सौदा नहीं रहण देवांगे, खेती नूं मजबूरी दा धंधा नहीं रहण देवांगे, खेती करन ते माण महसूस होऊगा। इहो जिहा टकनीकां लैके आ रहे हैं, यूनिवर्सिटियां नाल गल कर रहे हैं, बाहरलियां यूनिवर्सिटियां नाल गल कर रहे हैं, प्रोडक्शन कॉस्ट घटाइए, प्रोडक्शन वधाइए। आपां नूं कोई दसण ही नहीं आउंदा, जे कोई सुंडी लग जाए कोई दसण आउंदा सरकार वल्लों कि हाँ स्प्रे करनी है, ते नहीं आउंदा कोई। आपां तां एक दूजे नूं पुछदे हाँ कि थोड़े भी सुंडी लग गई, तू कल स्प्रे करी जांदा सी केड़ी है, वो कहिंदा पता उहनूं भी नहीं हुंदा, कहिंदा पता नहीं केड़ी है, लाल जे ढक्कण वाली है, सारा पिंड लाल जे ढक्कण वाली, कोई नहीं दसण आउंदा सानूं की पता वो सुंडी वास्ते वो लाल जे ढक्कण वाली जिहड़ी है वह जिहड़ी हैगी है उहदे वास्ते असरदार जां ना। हुण होऊगा इह, मैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के कुछ प्रोफेसर नूं बुलाया कि की हो सकता है, वो कहते जी की करिए, साडा तां आपदा नरमा मर जांदा, असी नवें बीआं की खोज कित्थों करिए, बजट ही है नहीं। सो वीरो, बजट रखिया जाऊगा, धरती का कोई कसूर नहीं, बहुत उपजाऊ धरती है, बाजरा बीज लो, मक्की बीज लो, सूरजमुखी दाणा जो मर्जी बीज लो उग जूगा, पर डर इस गल का रहिंदा है बेचांगे कित्थे, धरती का पानी थले चला गया, एक किलो चौल, एक किलो चौल पैदा करने वास्ते 3800 लीटर पानी लगता है जी, 3800 लीटर पानी एक किलो चौल वास्ते, जबकि चौल साड़ी खुराक का हिस्सा नहीं है, तो FCI मुकरती जाती है कि असं खरीदने नहीं थोड़े को, कोई गल नहीं, प्लैनिंग बना रहे हैं, आने वाले दिनों तुहानू पता लगता रहेगा।
हजे कल ही एक फैसला किया उस सारे मुल्क डिबेट चली जाती है अठ अठ पेंशन नौ नौ पेंशन टब्बर नू पेंशन इलाज मुफ्त रेलगड्डी मुफ्त जहाजा के सफर की गल भी असी कार्ड पा के बुलाया सी भी एमएलए बनो आप बने सी ना बनो कोई होर काम कर लो। सो वीरो ये जेड़ियां खजाने नू संगलियां मारियां हुई खोलनिया ने तो फिर खजाना थोड़े वास्ते खोलना पब्लिक वास्ते रब ना करे कोई इदां दा फसलां दा नुकसान होवे अगली बार तो गुरदौरियां बाद च हुंदियां रहणगियां बाकी सब बाद च हुंदा रहूगा जिवें दिल्ली दे विच हुंदा है अरविंद केजरीवाल की सरकार करदी है पहलां 20,000 एकड़ का वो पैसे दे दिंदे है पहलां लो गुरदौरियां बाद च हुंदियां रहणगियां फिर देखांगे अपनी कबीलदारी चलाओ इत्थे भी करांगे इस तरह के सिस्टम। इसे करके साडे धीआं पुत भज रहे आ बाहर नूं कि उहदे कुछ नहीं हैगा पवन गुरु पाणी पिता माता धरत महत गुरु साहब ने हवा नूं गुरु का दर्जा पाणी नूं पिता का दर्जा धरती नूं माता का दर्जा तुसीं दस दो आपां तिन्नों दर्जे कायम रख ले हवा अपनी जहरीली होगी पानी अपना कैमिकल विच पै गए कैमिकल पै गए पानी अपना जहरीला हो गया स्प्रेयां कर करके धरती भी आपां जहरीली कर गई। सो वीरो ये कुछ पिंडां दे कुछ किसान ने जिन्ना भी बाकी दा 101 करोड़ जारी होया जिन्हें भी होर पिंड ने क्योंकि बैल्ट तो जी जाती है अगे तक थोड़े खात्या आ जूगा पैसा जो साढ़े किसी MLA नाल संपर्क कर लो जे कोई दिक्कत आती है खाता जा कई बार खाता पुराना होंगे नहीं चलता या कोई होर जे कोई थोथों वो चैक देन का कमीशन मांगता है तो फिर थोड़े को एक फोन नंबर है वो भी याद रख लियो पंजाब नू दोबारे पंजाब बनाउण दा जिहड़ा तुसी सानू फतवा दिता है उहदे लई तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद है। मतलब ऐं लगदा सीगा वी जिन्नी वारी वी मैं मानसा चाहुंदा सी ऐं लगदा सी कि इस तों बाद तां घट की होऊगा हुण पर अगली बार तुसी आपदे रिकॉर्ड आप तोड़ लैंदे सी। सो मैं पूरी सरकार वल्लों तुहानू यकीन दिवाउणा लोग नहीं माड़े लोग बहुत देशभक्त ने लोग बहुत ईमानदार ने पर सिस्टम जिहड़ा है उन्हें बहुत सारे लोगों भी उन्होंने जिहड़े दामन ने वो लबेड़ रखे ने सिस्टम नूं ठीक करन च थोड़ा टाइम लग जूगा ये ना सोच लियो कि अज ही अंब की गुठली दबी तो शाम को गुठली पट के देखिए भी अंब तो लगे ही नहीं थोड़ा जा टाइम दे दो सारे काम हो ही जाएंगे। तो मीडिया का मैं बहुत धन्यवाद करता जिहड़े साडियां गल्लां साडे ऐलानां नूं तुहाडियां शिकायतां नूं साडे तक पहुँचाउंदे ने पर कई बार ना पहलां खबर दिखाउण दे चक्करां च कई बार बिना तत्थां पे खबर आ जांदियां ने उहनां तों थोड़ा जा बचा रखा करो जिवें कल कही जाते कहते दिल्ली के MLA की तनखाह 2.5 लाख है वो कोई लीडर कही जाता सी कांग्रेसी कोई पहला उत्थे घट करो मैं दसना चाहना दिल्ली के MLA की तनखाह जी बेसिक पे है 12,000 है भत्ते पाके 54,000 मिलता है तो जेडे MLA नहीं MLA रहे उन्हां दी पेंशन 7,200 रुपये है ये नोट कर लो। सो वीरो आपां पंजाब दी लड़ाई लड़ रहे हैं पंजाब बहुत बारी डिग्गिया
पर पंजाब बहुत बारी उठा भी है, हुण पंजाब दी उठण दी वारी है। अंगड़ाई जी तो 10 दिनां च ही लै ली ते हुण पंजाब उठूगा। ते जदों पंजाब उठिया सारी दुनिया देखूगी। प्रोफेसर मोहन सिंह जी दीआं लाइनां ने, भारत है वांग मुंदरी विच नग पंजाब दा। जिहड़ा मुंदरी च नग हुंदा ना वो पंजाब है, पर बदकिस्मती नाल पिछले कई सालां तों निकम्मियां सरकारां करके वो नग दी चमक फिक्की पै गई सी। इहनूं फिर पालिश करांगे इमानदारी नाल, पारदर्शिता नाल इहनूं पालिश करके ये नग नूं पूरी दुनिया दे विच चमकावांगे। बाकी तुसीं कल्ला कल्ला कदम चल के आए हो साडे सिर मत्थे, बहुत बहुत थोड़ा धन्यवाद है। और मैं मावां भैणां बच्चे बजुर्ग जिन्हें भी आए ने, मैं उन्होंने कहना चाहना कि असी थोड़े लई हाँ, तुसी सानू चुनिया, तुसी अपनी सरकार चुनी है। तो कदे भी कोई काम किसी किस्म का होवे, साडे किसी वलंटियर नू, साडे वर्कर नू, बड़े MLA नू, आ इलाका तां MLA नाल ही भरिया होया अपना, आ तां साफ ही है काम है ना। सो जिथे मर्जी चले जायो, कोई इदां दी गल नहीं कि तू मेरे हल्के का नहीं हैगा जां तू मैनू वोट नहीं पाई। असी उस किस्म की राजनीति नहीं करनी जिवें ये करते हैं दूजे कि ऐस गली चो झाड़ू वाले नूं वध वोटां पै गईआं, दो पुलियां ही पट दो, पुलियां ही पट देंदे सी। असी वो काम नहीं करना जिन्होंने नहीं भी वोटां पाईआं, उन्होंने भी मैं मुख्यमंत्री हाँ, उन्होंने भी सरकार जिहड़ी है उन्नी हिस्सा सरकार च जिन्ना। ब्यूरो रिपोर्ट, पंजाब टुडे।